हेलो फ्रेंड्स, चेन लूप कैसे करते हैं आज की वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहले तो बाइक को वॉश कर लेना, चेन को अच्छे से क्लीन कर लेना है। ये मैंने डीजल से क्लीन करी है। और अब हम लेंगे चेन स्प्रे। चेन स्प्रे हमें यही यूज़ करना है या कोई भी अच्छी कंपनी का यूज़ करना है। इसको अच्छे से शेक करना है। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे अप्लाई करना है। यहाँ पे अप्लाई करने के बाद थोड़ा यहाँ पे बस स्प्रॉकेट